दोस्तों आज कंपेयर करने वाले हैं तीन बेस्ट मिक्सर ग्राइंडर्स बटरफ्लाई, बजाज और फिलिप्स। सबसे पहले बात करेंगे इनके मोटर पावर की, तो तीनों में मिलती है सेम मोटर पावर 750 वॉट। अब बात करते हैं इनके मोटर टाइप की। बटरफ्लाई में हैवी ड्यूटी मोटर, बजाज में टाइटेन और फिलिप्स में टर्बो मोटर देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं इनके नॉइज लेवल की, तो बटरफ्लाई थोड़ा नॉइजी है, 100 to 105 dB तक नॉइज करता है, जबकि बजाज और फिलिप्स थोड़ा साइलेंट है, 95 to 100 dB तक। अब वारंटी की बात करें तो सभी में आपको 2 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। इनके रेटिंग्स की बात करें तो बटरफ्लाई की है 4 स्टार रेटिंग, बजाज की है 4.2 और फिलिप्स की 4 स्टार है। इसका फुल वीडियो देखने के लिए टाइटल के ऊपर क्लिक करें।